गया ना टायर फुल। ठीक, रबर के चिथड़े वसूल करके ही छोड़ा। ये है मेरा न्यू टायर, मिशलिन का पायलट स्ट्रीट 2 न्यू टायर। मुझे हो चुके हैं पूरे 1 महीना, 30 डेज हो चुके हैं ये टायर यूज़ करते हुए। तो चलिए फटाफट अभी हम एथर पे जो एग्जिस्टिंग टायर है जो ख़त्म हो चुका है उसका लास्ट रिचुअल करते हैं, विच इज़ बर्नआउट। कूलिंग बर्नआउट करने का ट्राई करते हैं। रोलिंग बर्नआउट मेरे से इसमें हो नहीं रहा है, ट्राई करता हूँ फिर से। राउंड मारिए, थोड़ा चलिए। थोड़ा क्लोजअप लीजिए टायर। बस गया ना टायर फुल। हाँ हाँ, तो हमारा टायर ऑलरेडी ख़त्म था और दिस इज़ द रिचुअल विच आई डू फॉर ऑल द टायर्स विच आई हैव नीड द रिप्लेसमेंट। तो अभी रिप्लेसमेंट का टाइम आ गया था, हम इसको चेंज, वैसे भी फेंकना ही है तो मज़े लेके ना फेंके। हाँ, पिकअप तो एकदम कंप्लीट, पावर भी देखो ना, टायर घुमा रही है। तो अभी मैं आ चुका हूँ अपने टायर शॉप पे चेंज करने के लिए। ये रहा हमारा टायर शॉप और अभी हमारा ऑलरेडी टायर ख़त्म हो चुका है, लेकिन अब फिर भी मन नहीं भरा है, यहाँ पे और धुआं निकालते हैं। ठीक है ठीक है, चालू करूँ? थोड़ा साइड एंगल रखना। हाँ, थोड़ा चलते रहो, आजू बाजू राउंड मारते रहो गोल गोल। थोड़ा दूर से, थोड़ा और दूर जाओ, थोड़ा ऐसा अलग अलग एंगल, दूर से पास से। रिम क्यों खराब हो जाएगा? पक्का खराब हो जाएगा। हाँ चलो तो ठीक है, हो गया ना ख़त्म। अच्छा, ये पहले मैं उधर से थोड़ा आगे कर लिया था एक जगह पे, तो इधर इतना नहीं हुआ, लेकिन साइड का 2 पैच ज़्यादा हो गया। तो ये हमारे
पीछे निकला है इधर रबर के चिथड़े, और इस तरह से कुछ है हमारा लेटेस्ट टायर। ये पहले हो चुका था, हवा निकल गई थी इसमें, दूसरी बार में ये आया। ठीक है, चलिए, हाँ, टाइम टू स्विच टू द न्यू टायर। तो ये है मेरा न्यू टायर मिशलिन का। पायलट स्ट्रीट 2। इसका थ्रेड पैटर्न ऐसे है। तो बेसिकली टायर की क्वालिटी आप कैसे देख सकते हैं कि जो इसके जो बाल आते हैं, बाल इन द सेंस ये जो इंजेक्शन मोल्डिंग के टाइम पे जो पॉइंट्स रह जाते हैं जहाँ से रबर डालते हैं, तो ये बाल टाइप होते हैं ना, आप इनको खींच के देखें, आप इनको खींचोगे ना तो देखो मिशलिन का टूट ही नहीं रहा है। मैं कितना ट्राई कर रहा हूँ, ठीक है, ये इतना मजबूत आता है। आप दूसरी कंपनी का देखो तो वो टूट जाएंगे तुरंत, टक टक टक। तो उसमें क्या है, कार्बन कंटेंट ज़्यादा रहता है, इसलिए वो ब्रिटल होते हैं। तो टायर हमारे कैसे होने चाहिए, ग्रिपी होने चाहिए। ग्रिपी के लिए उसका कंपाउंड खुद अलग नहीं होना चाहिए उससे। तो इसीलिए मैंने मिशलिन चूज़ किया है। थोड़ा एक्सपेंसिव पड़ता है ये 1600 का कुछ पड़ा है मेरे को यहाँ पे। काफ़ी ग्रिपी, देखो इसकी आवाज़ भी देखो, काफ़ी मेरे को तो सही लगा। चलो इसको डालता हूँ मैं फटाफट ईथर में। नट खोल दिया ना, बढ़िया, जाना तो। और क्योंकि बेल्ट वाला मैं खुद पहली बार देखूंगा कैसे खुलता है करके। हाँ लेकिन चलेगा, अपना कर ही लेंगे कैसे भी करके। बेल्ट वाला है नहीं? हाँ बेल्ट वाला ही इसमें। ऐसे इस तरफ खिसक जाएगी बेल्ट। अच्छा इस तरह से बेल्ट निकाल दी, बाहर से निकालो। अरे इस तरफ निकालो। हाँ ऐसे भी निकाल सकते, सही है, बढ़िया। अभी निकल जाएगा, अभी थोड़ा गैप करा। अरे शाबाश, काफी इजी ना। हाँ इजी है। ये हमारा का कम चला है ना? ये हमारे नहीं, अरे गाड़ी मैंने ऐसे चलाई ही ना, तो भी 15,000 तो चली गया ना। मेन 15,000 चल गया? चल गया 15,000, तो क्या चाहिए, है कि नहीं? अच्छा। नहीं, और अच्छा टायर है ये, मेरे को अच्छा पसंद आया। अच्छा। मेन क्या है, वो गाड़ी का टॉर्क कितना है ना, तो टायर आप जल्दी जाएगा ही जाएगा अगर आप उसको थोड़ा हैवी चलाते हो तो। खत्म ना पूरा। वसूल करके ही छोड़ा। वो डायरेक्शन देख लेना एक बार। इसमें लिखा हुआ है फ्रंट का अलग है, फ्रंट में लगाने तो अलग डायरेक्शन और पीछे लगाने तो अलग ना। सभी में ऐसा आता है क्या? सभी में टायर में ऐसा आता है।
फ्रंट रियर ये है ये फ्रंट है हाँ फ्रंट ही है बराबर राइट मशीन से एकदम फट अच्छे से बैठता है ना। हाँ। ये एमआरएफ से ज्यादा चलेगा, ये तो बात पक्की है कि नहीं? नहीं हाँ वो सेम चलेगा। अच्छा लेकिन ग्रिप ज्यादा देगा, हमारा थोड़ा हार्ड आता है, ये थोड़ा सॉफ्ट है, ग्रिप अच्छा मिल जाएगा ना, चलाने में बहुत मजा आएगा, कॉन्फिडेंस एकदम आएगा। मैं देखो शायद है ना कल मैं वो ट्रैक पे ले जाऊंगा इसको, मैं भी जो जंप करते हैं ना वो बिल्कुल नहीं आएगा। हाँ एकदम चिपक के चले एकदम मस्त। क्या रोड का तार निकल गया? डामर जल गया। बेल्ट भी चढ़ गई ना इजीली, बेल्ट भी आ गई बढ़िया से। ये वाला एक नॉब है वो थोड़ा ध्यान से लगाना होता है, वो लगा दिया उधर। ये शाफ्ट भी चली गई अपनी। बढ़िया आ गया वो मेरे को इसका बैठ ग्रुप गया। का आइडिया नहीं, बैठ गया ना? बैठ गया। आपको पता चल जाएगा शायद। हाँ अरे हाँ अंदर लो आने दो हाँ आया आ गया ऊपर। एक मिनट ये पकड़ो हाँ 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 आने दो हाँ हाँ आने दो ये देख बराबर ये रहा। हाँ ये इस तरफ आएगा, ये जो है ना इसका आगे वाला ये आगे है। ऐसा है क्या? हाँ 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 तो ये रहा हमारा मिशलिन वाला टायर। मुझे हो चुके हैं पूरे 1 महीना, 30 डेज हो चुके हैं ये टायर यूज़ करते हुए, और इसका परफॉर्मेंस एज कंपेयर टू एमआरएफ काफ़ी बेटर लगा मुझे। एमआरएफ बहुत अच्छा है, मतलब आई एम नॉट टेलिंग कि एमआरएफ अच्छा नहीं है, एमआरएफ बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा ग्रिप देता है, कॉन्फिडेंस देता है। बट मिशलिन और परफॉर्मेंस एनहांस कर रहा है। मतलब एमआरएफ में हार्ड ब्रेकिंग के टाइम पे टायर स्टॉल होता है और जो आवाज़ आती है की वाली, ये बेसिकली वो आवाज़ तक नहीं आने देता है क्योंकि वो ग्रिप छोड़ ही नहीं रहा है। एकदम बहुत ही एक्सट्रीम फुल ब्रेक दबाते हैं तब जाके, जब व्हील लॉक हो रहा है तब जाके हल्की आवाज़ आ रही है, और लेकिन तब तक बहुत बहुत एक्सट्रीम जाना पड़ता है वो तो, मतलब उतनी ज़रूरत भी नहीं पड़ रही मेरे को सिटी में चलाने में। काफ़ी अच्छा है। वेयर एकदम स्लाइट हुआ है, जो इसका जो मैक्सिमम हाइट है ना उधर हल्का सा वेयर हुआ है, मतलब बेसिकली अभी ये परफेक्ट हुआ है। अभी इसका
पहले मानो रोड में टच हो रहा था वो खाली एक लाइन टच हो रही थी, अभी थोड़ा उसका विड्थ बढ़ गया है कॉन्टैक्ट पैच, तो अभी काफ़ी अच्छा है, अभी तो काफ़ी चलेगा ये। तो आई मस्ट से आई विल गिव इट अ बिग थम्स अप। मिशलिन इज रियली वर्थ द प्राइस विच आई हैव पेड। ओके, thank you. If you like the video, please subscribe to my channel, share it to your friends if needed. Please comment. Thank you. Bye bye.